वेलकम बैक टू अपन का चैनल बुलारी टोका। आमे बे बेंगलोर बाहर सो ट्रिप डेस्टिनेशन होउछि आंध्र प्रदेश। हमको ऑलमोस्ट 2.5-3 आवर्स लागियो पहुँचला परे आउ से जगार डिटेल्स आउ मु सब किछि आपन सहित शेयर करबी। चलतु बेंगलुरु रे रोड सिनेरियो देखे देम बापी ये घुरे दो जाको आशा करुच्ची वीडियो निश्चित रूप भल लगे तेणुक पहुँचा पूर्वर मुझे कहवाई चाहे लाइक एंड सब्सक्राइब आगे कर दिंतु तापर वीडियो देखो कहीं लाइक सब्सक्राइब करदे नेक्स्ट वीडियो नोटिफिकेशन फास्ट आपको ही मिल। टोल गेट रू आसला किसी डिस्टेंस आम ये ब्रेकफास्ट रही ब्रेकफास्ट पर पुणी बाहर आगक हाईवे रू आसला आपन को राइट नवा पड़ो ये जो गवर्नमेंट स्कूल अच्छी पाखे टेम्पल अच्छी से टेम्पलटा आप मन रखिए आटा हूँ लैंडमार्क से राइट 24 किलोमीटर आ ये आम जो बस नुआ फ्रेश ड्राइवर मुझे हायरिंग कर चलवाई ये जो पाखे बस सॉफ्टवेयर इंजीनियर से मो वीडियो एडिट करेंगे ये जो सुंदर नारी मंदिर बस असिस्टेंट ये लोग कृष्ण सारथी संभाल के चलो संभाल के आराम से।